हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बताने वाला हूँ टीवीएस विक्टर का हेडलाइट निकाल के RX100 का हेडलाइट लगाएंगे। चलो फ्रेंड्स चालू करते हैं। तो ये मैं निकाल के आपको बताता हूँ। देखो फ्रेंड्स कितनी बुरी हालत है, यहाँ से भी टूटा है, यहाँ भी क्रैक है और यहाँ भी थोड़ा खत। अभी मैं ये हेडलाइट लगाने वाला हूँ इसको। अभी इसके लिए मैंने ऐसे दो मेटल पार्ट काटे हैं जो यहाँ लगेंगे। ये हेडलाइट यहाँ इंस्टॉल कर देंगे, फिर हमारा वर्क कंप्लीट हो जाएगा। थैंक्स वॉचिंग फॉर दिस वीडियो। मेरे वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।